अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, कैसे हैं आप। उम्मीद करता हूं कि अल्लाह ताला के फजल करम से आप खैरियत से होंगे। मेरा नाम शाहिर भट्टी है और आप देख रहे हैं जी शाहिर भट्टी व्लॉग्स। थोड़ी सी लोकेशन में आपको बता दूं कि मैं इस वक्त खड़ा कहाँ पे हुआ हूँ। बेसिकली मैं जोहर टाउन में खड़ा हुआ हूँ और मेरी बैक साइड पे जो है वो, अगर आप देख सकते हो तो यहाँ पे डॉक्टर हॉस्पिटल है। यानी यहाँ पे ये केनाल रोड है और पीछे जो है वो डॉक्टर हॉस्पिटल है। तो ये जोहर टाउन का एरिया है। थोड़ा सा आगे जाए तो G1 जो मार्केट है वो आ जाती है। तो बेसिकली आपको दिखाना ये है कि ये आप देखें, ये एक नई सड़क जो है, एक शॉर्टकट जो रोड है वो बनाया जा रहा है, इस तरफ भी और उस तरफ भी। तो बेसिकली ये सड़क जो है ये जाएगी कहाँ? ये डॉक्टर हॉस्पिटल से जोहर टाउन के अंदर से गुजरती हुई, वफाकी कॉलोनी के साथ से गुजरती हुई, ये आगे जाएगी जी शौक चौक। शौक चौक की तरफ जो है वो जाएगी। तो ऐसे तमाम जो ड्राइवर हजरात हैं, जो लोग हैं जो ठोकर की तरफ से आते हैं और डॉक्टर हॉस्पिटल से अगर वो शॉर्टकट लेना चाहें, मतलब मॉडल टाउन की तरफ जाना चाहें, कोट लखपत की तरफ जाना चाहें, फैसल टाउन की तरफ जो है वो जाना चाहें, तो वो यहाँ से कट ले सकते हैं और इस रोड पे आगे आगे शौक चौक, और शौक चौक से फिर फैसल टाउन, मॉडल टाउन, कोट लखपत की तरफ से वो आगे फिरोजपुर रोड की तरफ भी जा सकते हैं। तो बेसिकली ये एक शॉर्टकट रोड जो है बनाई जा रही है। तकरीबन काम मुकम्मल है, बस इसके ऊपर जो है कारपेट इन्होंने डालना है, लुक डालनी है और ये सड़क जो है वो बन जाएगी। थोड़ा सा इसका इधर का भी व्यू जो है वो मैं आपको दे देता हूँ कि यहाँ पे आप देखें। अब मेरा जो मुंह है वो डॉक्टर हॉस्पिटल की तरफ है, ठीक है, डॉक्टर हॉस्पिटल की तरफ। तो डॉक्टर हॉस्पिटल की तरफ से ये रोड सीधी आगे जाएगी, सीधी जाएगी बिल्कुल। ये भल्ला चौक, अल्लाह चौक, शौक चौक, ठीक है ना। शौक चौक से फिर आप उस रोड पे जा सकते हैं, आगे फैसल टाउन जा सकते हैं, आगे जो है आप मॉडल टाउन जा सकते हैं, आगे आप कोट लखपत की तरफ जो है वो जा सकते हैं। और इसी तरह इन इलाकों से जो लोग हैं, ठीक है ना, वो अगर ठोकर न्याज बेग की तरफ जाना चाहें तो शौक चौक से वो इस रोड पे आके जो है वो शॉर्टकट जो है वो ले सकते हैं। तो बेसिकली इसके ऊपर काम तकरीबन 90% जो है वो मुकम्मल हो चुका है। मतलब कि ये आप देख लें इसकी हालत। बस ये है कि इसके ऊपर वो लुक वगैरह और कारपेट जो है वो डालने वाला रोड जो है वो मुकम्मल हो जाए।